भारत देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी यांच्या महत्वाकांक्षी स्वच्छ भारत मिशन अंतर्गत स्वच्छता अभियान राबविले जात आहे केंद्र शासनाच्या स्वच्छ भारत मिशन अंतर्गत ग्रामपंचायत नगरपंचायत नगर, नगर परिषद आणि महानगरपालिका स्तरावर केंद्र शासनाच्या स्वच्छ भारत मिशन अंतर्गत परिसराची स्वच्छता केली जात आहे यालाच अनुसरून धारणी नगर पंचायत येथे सुद्धा शासनाकडून नियमानुसार रिसर्च टेंडर बोलावून धारणी शहरातील कचरा विल्हेवाट संबंधित कंत्राटी सृष्टी एंटरप्राइजेस ला देण्यात आलेले आहे सदर कंत्राट मिळालेल्या सृष्टी कंपनीकडून रोजंदारी मजुरांना शासनाच्या नियमानुसार ईपीएफ कपात करून मजुरांच्या ईपीएफ म्हणजेच भविष्य निर्वाह निधी खात्यामध्ये जमा करणे अपेक्षित होते मात्र संबंधित मजुरांच्या खात्यामध्ये संबंधित कंत्राटदार कंपनीकडून ईपीएफ ची रक्कम जमा करण्यात आलेली नाही असा आरोप मजुरांनी लावलेला असून ईपीएफ च्या मागणीला अनुसरून कामबंद आंदोलन पुकारण्यात आलेले आहे स्वच्छता अभियान पंचायत हमारे सोलह बारह दो हज़ार बाईस से काम चालू था अभी तक हमारे को ई एप की कापनी किए है लेकिन ई एप की कापनी हमारे को अभी तक कुछ दिए नहीं ना हमारा ई एप के अकाउंट में एक रुपये आया ना हमारी डेढ़ एक महीना बीस दिन की पगार जो है वो भी अभी तक हमारे ठेकेदार ने हमारे को पगार नहीं दी और पगार नहीं दिया जो भी पगार मांगने जा रहे हैं हम पगार मांगने जा रहे हैं तो हमारे को सीधा साफ शब्दों में ये बोलते हैं ये पगार देंगे अभी बाद में देंगे देंगे, देंगे बाद में देंगे अरे तो सर हम तो भूख पे आ गए ना हमारे का मजदूर इसके भरोसे चल रहे है काम हम किसी के भरोसे थोड़ी काम कर रहे हैं हम तो काम करेंगे तो खाएंगे सर हमको लखपति करोड़पति तो है ही नहीं हम गरीब इंसान ये काम नहीं करेंगे तो क्या करेंगे और तुम्हारा ठेकेदार का क्या बोलना है ठेकेदार का ये बोलना है तुम्हारे पास क्या प्रूफ है हमारे पास आपका प्रूफ क्या है कि तुम मेरे कर्मचारी है करके इतने बड़े मुख्य अधिकारी सी साहब के सामने ऐसे बोल देते हो डायरेक्ट तो तुम्हारा एग्रीमेंट नहीं हुआ था क्या एग्रीमेंट सर हम मजदूर इंसान है हमारा जो पहले घर में पहले का जो ठेकेदार था उनने हमारा पूरा पैसे दिए उनने हमारे पूरे पैसे लिए यानी एफ भी दिया हमारे को जो डबल का मिलता वो भी दिया उन्होंने पेमेंट भी पूरा दिया और अभी यानी कि ये ठेकेदार को बोल रहे हैं अपन भाई ई का इन्होंने भी बोले थे कि हम भी डबल देंगे उन्होंने तो दिए डबल तो हम भी देंगे लेकिन वो भी ये बोल रहा है कि आप कि हम जी से जितना मिलेंगे उतना ही तुमको देंगे अब उतना मिलेंगे फिर हमारे को काट के क्या मतलब आया सर धारणी शहरात गेल्या काही वर्षांपासून सतत कचरा विल्हेवाट करणाऱ्या रोजंदारी मजुरांना या याआधी कंत्राट असलेल्या कंपनीकडून शासनाने नेमून दिलेल्या नियमानुसार ने ईपीएफ ची रक्कम अदा केली गेलेली होती मात्र सृष्टी एंटरप्राइजेस कंपनीकडून रोजंदारी मजुरांना ईपीएफ म्हणजेच भविष्य निर्वाह निधी अदा करण्यात आलेला नाही असा आरोप मजुरांनी लावलेला आहे नरेंद्र मोजीलाल बेटेकर हम सर जब भी यानी कि पैसे मांगने जाओ ठेकेदार के पास तो डायरेक्ट यही बोलते हैं कल से काम पे मत आना हमको यानी कि जब कोई भी व्यक्ति बोलता है हम में से तो उसको ये यह यही मिलता है कि बस यानी कल से काम पे मत आना तुम लोगों को यानी कि जब देखो जब बोले पैसे के लिए बोलते रहते तो सर हम, हम हमारे काम के पैसे के लिए नहीं बोलेंगे तो कहीं के लिए बोलेंगे कितने लोग हैं तुम टोटल हम टोटल सर, सर पूरे अड़तालीस है अड़तालीस कब से काम कर रहे पूरे लोग डेढ़ साल हो गया है बारह दो हजार तीन सोलह बारह दो हज़ार मांगनी है आपकी अभी जैसे कि ई जो कट रहा है हमारा तो उसका जो डबल देने का बोले थे तो यानी कि वो भी नहीं दे रहे और डेढ़ महीने का पगार भी बाकी है पगार को जाने का यानी कि ऐसा कुछ बोल ही नहीं रहे हम हमको मिलते भी नहीं महीना महीना भर एक महीने के बाद में मिलते हैं जब बोलते हैं तो फिर बोलते हैं डायरेक्ट काम पे मत अभी काम चालू है कि बंद है अभी हमारा सबका काम बंद है कितने दिन से हमारे को दस दिन हो गए या यासोबतच जवळपास दोन महिन्याचा पगार सुद्धा कंत्राटदार कंपनीकडून अदा केला गेलेला नसल्याने मजुरांनी सांगितलेले आहे गंभीर बाब अशी की मजुरांनी दिलेला एक खळबळजनक माहितीनुसार संबंधित सृष्टी एंटरप्राइजेसने अद्याप तो मजुरांचा शासकीय नियमानुसार करारनामा केलेला नाही इन्शुरन्स नाही इतकेच नव्हे तर मजुरांचा कचरा विल्हेवाट करताना लागणारे साहित्य जसे हातमोजे बूट सेफ्टी जॅकेट व वा मास्कचे वाटप सुद्धा केलेले नाही सृष्टी एंटरप्राइजेस ची कंत्राट मुदत आधी संपलेली असून या सर्व बाबींना अनुसरून शासनाने तात्काळ सृष्टी एंटरप्राईजेस करार रद्द करून नवीन कंत्राट देण्यात यावे अशी मागणी मजुरांकडून करण्यात आलेली आहे या संदर्भात धारणी नगरपंचायतचे पंचायतचे मुख्याधिकारी राजेश माळी यांच्याशी संपर्क साधला असता

कुछ बोलो अगर कुछ भी करो करो तो ऐसा बोलते हैं कि बस काम पे मत आना काम पे मत आना हमारे को बहुत सुपरवाइजर मिलते है मिलते मिलते, मिलते। अरे जब हमको काम पे रखना ही नहीं था और हमको करना ही नहीं था फिर इतना हमारे को सत्रह महीने से काम करवाना ही नहीं था करवाना रह रहा था जब पैसे दे नहीं देना भी रह रहा तब हमको करवाना ही नहीं था ना काम और भाई और ये प्रधानमंत्री आवास योजना है ना कोई अब ये बोलते हैं कि तुम सहायक कॉन्ट्रेक्टर के आदमी है लेकिन सहायक कॉन्ट्रेक्टर आदमी लेकिन गवर्नमेंट अंडर में ही से ना हमको बोलते नगर पंचायत में मत जाना हम सीओ साहब के सामने बोलो सीओ साहब बोलते हैं कि हाँ वो तुम उनके कर्मचारी उनको बोल रहे का तुम हमको बोलने को नहीं बोला अरे भाई हम तो जाएंगे ना भाई शासन के पास ही जाएंगे ना शासन के पास नहीं जाएंगे तो किसके पास जाएंगे अभी तुम्हारा काम चालू है कि बंद है बंद है काम हमारा आज दस दिनों काम बंद करने को हमारे को। और उनको बोलने जा रहे हैं तो बोलते जाओ तुमसे जो बनता जो बनता नहीं जो बनता वो कर लो अब हम, हम हमने तहसीलदार साहब को निवेदन दिए एल साहब को निवेदन दिए मालिक साहब को निवेदन दिए पुलिस स्टेशन निवेदन दिए आज हमारे पास सब पूरा प्रूफ पड़ा हुआ है ये आप देख सकते हैं हमारे इतने कर्मचारी सब इतने सबकी साइन है सब कुछ है ये सब कुछ है हमारे पास तस्मीन शेख सुलेमान मेमन शकील एस सह जुगल किशोर जयसवाल विदर्भ न्यूज धारणी